ठीक हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफ़ियत से होंगे और ज़िंदगी को खूब एंजॉय कर रहे होंगे। दोस्तों, आज आपकी खिदमत में एक छोटी सी वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूँ। अक्सर दोस्तों ने सवाल पूछे जनाब, मशवरा भी किया और बताया भी कि यार ये वीडियो आप हमें बना के दिखाएँ ताकि हमें पता चल जाए ये जो हो आजकल AC/DC कूलर में ये पंप लगे होते हैं, ये वाले दूसरा ये AC वाला है और ये छोटा एक बड़ा है मेरे पास DC वाला। ठीक है, ये ख़राब क्यों होते हैं और ख़राब होने की वजह क्या होती है, अगर ख़राब हो जाते हैं फिर इनको हम रिपेयर किस तरह कर सकते हैं, और 2-4 चीज़ें मैं वीडियो में बताऊंगा। वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अक्सर दोस्त ये परचेज़ कर के थक चुके हैं कि जनाब अली ये पंप आए दिन ख़राब हो जाता है, इसकी क्या वजह होती है। अगर ख़राब होता है तो इसको हम रिपेयर किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलते हैं टॉपिक की तरफ, टाइम बहुत कीमती है। ठीक है, सबसे पहले हम ये जो 220 वाला है इसको चेक कर लेते हैं। आपको ज़ाहिरी शक्ल से ही नज़र आ रहा होगा जनाब अली इसके जो हालात हैं, तो मुझे बताएं फिर ये किस तरीके से चलेगा। जब इतने बुरे हालात होंगे तो फिर ये ख़राब तो ये होगा ना। हम लोग दरअसल ख़ुद भी थोड़ी सी एहतियात नहीं करते, थोड़ी सी एहतियात करें तो ये मसले मसाइल नहीं आते। ठीक है, तो चलो इसको सबसे पहले खोलते हैं। ये इसके पकड़ने की जगह बनी हुई है लॉक खोलने के लिए। अगर इधर से नहीं खुलता, नया जो होता है वो तो आराम से खुल जाता है। तो आपके पास फिर एक टेस्टर होगा, आप नीचे से टेस्टर इसको दे के थोड़ा सा सपोर्ट देंगे, नीचे से ये खुल जाएगा। ठीक है, क्योंकि इस पे जो ये है स्केल पानी की, ये चेक करें, आई नज़र आपको स्केल इसकी, इसमें मट्टी जम जम के बड़ा गर्क हो गया। पहले स्टेप पे आपने ये खोल लेना है, ठीक हो गया। दूसरे स्टेप में आपने क्या करना है, ये वाला एक ढक्कन लगा होता है, ठीक है, पंखे के पहले, तो इसको आपने क्या करना है, यूँ पकड़ लेना है। यूँ पकड़ने के बाद आपने इसको घुमाना है, एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। एंटी का क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो आप थोड़ा सा ये जो लॉक हैं इसके, ये आपको नज़र आ रहे होंगे, ये वाले 4 लॉक हैं इसके। ठीक है, ये वाला एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक वो है। ठीक है, तो इसको जब घुमाएंगे तो लॉक ये आउट हो जाएंगे। तो इस तरीके से ये इसका भी ये कवर निकल जाएगा। ठीक हो गया। उसके बाद इसके अंदर ये भी चेक करें ये कितनी स्केल पड़ी हुई है। ठीक हो गया। उसके बाद आपने इधर से पकड़ के इसको आपने इसको बाहर निकाल लेना है। ठीक हो गया। सबसे पहले तो ये जो है मैग्नेट है जनाब अली, ये वाला, इसके हालात आप चेक कर लें। इस पर भी टोटल स्केल जमी हुई है। ठीक है, जिस वजह से ये इसका मैग्नेट आपस में बनता नहीं है और ये चलता नहीं है, तो हम दोस्त कहते हैं ये ख़राब हो गया है। ठीक है, तो इसमें टेंशन परेशानी कोई नहीं होती, कोई ख़र्चा मर्चा नहीं आता, ये रिपेयर हो जाते हैं। ये मैं आपको बताऊंगा भी और चला के भी चेक करवाऊंगा आया कि ये रिपेयरेबल होते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद ये आपको अंदर भी इसके ये सारी स्केल नज़र आ रही होगी। ठीक है, तो इस स्केल पर जब इतनी स्केल जमी होगी तो इसका आपस में कॉन्टैक्ट ही नहीं बन पाता, मैग्नेट फील्ड जो बनता है इसके अंदर वो नहीं बनता। तो लिहाजा आपने इसको फिल वक्त तो मैं आपको इसको हल्का सा साफ़ करके चेक करवा देता हूँ और चला भी देता हूँ, लेकिन अगर आपने खोला तो उसमें आप थोड़ा सा तेज़ाब पानी में डाल के इसको आप वॉश कर सकते हैं, क्योंकि पानी की जो स्केल होती है वो तेज़ाब के बगैर नहीं उतरती। ठीक है, ये नज़र मारते जाएं। ये सारा मैं टेबल पे रखता हूँ ताकि आप दोस्तों को पता चल जाए कि वाकई इसमें स्केल इतनी जमती है जिस वजह से ये इसका आपस में कनेक्शन नहीं बन पाता। इस तरीके से आप अपने घरों में ये पंप शैम्प रिपेयर करके लगा सकते हैं। ठीक है, अगर इसकी वाइंडिंग ठीक है तो फिर इस तरह ये आप रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, चूँकि इसकी वाइंडिंग ठीक है, बाकी आगे चलता नहीं है, तो बस इसी की वजह है जो ये स्केल इतनी बनी हुई है, नहीं ये चल पा रहा। अब ये चेक करें पहले की निस्बत कितना बेहतर हो गया। ठीक है, मज़ीद इसको मैं थोड़ा सा और साफ़ कर लेता हूँ ताकि थोड़ा सा इजीली ये चल सके। तो इस तरीके से आप अपने पैसे बचा सकते हैं, अपने घर में ही ये इसको रिपेयर कर सकते हैं, साफ़ करके लगा सकते हैं। आजकल ये अक्सर 200, 550, 700, 1000, मतलब जहाँ कोई कस्टमर काबू आ जाए वहाँ करके ये सेल कर रहे हैं।
तो आप इस तरीके से इसको साफ़ करके लगा सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसमें पानी लगा के साफ़ कर देता हूँ ताकि ये प्रॉपर तरीके से साफ़ हो जाए और अपना वर्क सही तरीके से कर सके। थोड़ा सा गीला कपड़ा इसमें लगाते हैं ताकि ये सही साफ़ हो जाए। जी दोस्तों, हो गया, ये साफ़ हो गया। उसके बाद ये वाला जो इसका है, ये जो सारा ये मैग्नेट होता है, ठीक है, इसको आप आर्मेचर भी इसका कह सकते हैं। इसको भी आप कपड़े से साफ़ कर लें। कपड़े से साफ़ करने के बाद आप थोड़ा सा इस पर रेगमार लगा लें, या कोई रेती वगैरह है तो वो भी आप लगा सकते हैं इस पर। मतलब इसकी जो ये सारी गुलाई है, इसका मैग्नेट है, ये सही साफ़ होना चाहिए। अगर सही साफ़ होगा तो ये प्रॉपर काम करेगा, अगर नहीं साफ़ होगा तो ये काम नहीं करेगा। जो भी चीज़ आपके पास सफाई के लिए सही तो आसानी से मिल जाए, उससे आपने इसको साफ़ कर लेना है। ठीक हो गया जी दोस्तों, ये चेक करें पहले क्या पोजीशन थी, अब क्या पोजीशन है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें हमारी साफ़ हो गई। उसके बाद इसका ये वाला जो कवर आ जाता है, इसको भी आपने इसी तरीके से टेस्टर से मोटा मोटा साफ़ कर लेना है। अगर आप तेज़ाब में डालेंगे तो ये बिल्कुल सही वाश हो जाएगा। ठीक हो गया, इसको भी थोड़ा सा गीला कपड़ा लगा लेता हूँ। तो दोस्त, दरअसल हम लोग थोड़ा सा काम को देखते नहीं, तवज्जो नहीं करते, जिस वजह से हमें काम की समझ नहीं आती। तो वीडियो को पूरा और एंड तक लाजमी देखा करें ताकि आपको पूरी चीज़ों की पूरी समझ आ जाया करे। ठीक है, फिर दोस्त अक्सर कमेंट्स करते हैं कि जी फ़लाँ चीज़ हमें नहीं समझ आई, तो वो फ़लाँ चीज़ तभी समझ नहीं आती जब आप लोग वीडियो को पूरा मुकम्मल नहीं देखते। जी दोस्तों, ये भी हो गया, तीनों चीज़ें हो गई हमारी साफ़। उसके बाद ये रह गया, इसको भी मोटा मोटा कर लेते हैं। ये इसकी जो जाली है, वैसे तो इसको वॉश करना चाहिए, लेकिन अभी मैं आपको फ़िलहाल ऐसे साफ़ करने का तरीका भी बता देता हूँ और आपको चला के चेक भी करवा देता हूँ। ठीक है, जी दोस्तों, ये भी हो गया। तो अब इसको फिट करने का तरीक़ेकार क्या है जी, ये मिट्टी हम इसकी साइड पे कर लेते हैं। इसी तरीके से आपने इसको पकड़ना है, वापस इसमें बिठा देना है। ठीक हो गया, इस तरीके से ये अपनी जगह पे जाके बैठ जाएगा। ठीक हो गया, उसके बाद आपने ये कवर इसका वापस लगा देना है। ये 4 लॉक हैं, तो चारों लॉकों को कैसे लगाना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। इसको आपने ये शाफ्ट में बिठा के ये क्लॉक वाइज इसको पहले नीचे बिठा लेना है सारे को। जब ये सारा बैठ जाएगा तो आपने इसको क्लॉक वाइज घुमाना है लॉक लगाने के लिए। तो पहले तो हमने इसको एंटी क्लॉक वाइज घुमाया था खोलने के लिए, तो फिर आपने जब लगाना है वापस इसको क्लॉक वाइज घुमाएंगे। ठीक है, तो वापस आपने इसका कवर ऐसे वापस लगा लेना है। इस तरीके से आपने बिठा के, ठीक हो गया, इस तरीके से आपने इसको लगा के वापस ओके कर देना है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपना ये पंप जो है रिपेयर कर सकते हैं। तो मैं आपको चला के चेक करवाता हूँ कि आया कि ये हमारा ओके हुआ या नहीं हुआ। सप्लाई इसको दे देते हैं। ठीक हो गया, ये सीरीज़ लैंप है मेरे पास। ठीक है,
इसको मैं थोड़ा सा डाउन कर लेता हूँ ताकि आपको वाज़ह नज़र आ जाए। ठीक हो गया। तो इस तरीके से आप अपना ये काम प्रिपेयर कर सकते हैं। और दूसरी बात कि ये ख़राब किस वजह से होते हैं। एक तो कोशिश किया करें आप इसको पानी ना खाली पानी जो मतलब पानी ख़त्म हो जाता है उसमें आप ना चलाया करें। जब पानी ख़त्म हो तो ये पंप नहीं चलाते। एक तो वजह ये हो जाती है, ठीक है। दूसरा फिर जो इतनी मट्टी निकली है, इतनी स्केल निकली है, तो कोशिश किया करें थोड़े थोड़े टाइम के बाद इसको आप वॉश करते रहा करें ताकि इसमें जो मैग्नेट बनता है वो ख़राब ना हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी चीज़ें सेव करके अपने नुकसान से बच सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी। जिन दोस्तों को अच्छी लगी है वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें, और जो दोस्त चैनल पर नए होते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। तो उम्मीद करता हूँ दोस्त हमारे कंटेंट से मुतमिन होंगे और खुश होंगे। इसके साथ बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।